बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, मशरिक़ वुस्ता से जो ताज़ा तफसीलात आ रही हैं वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इस हवाले से अब जो सायरन बजे हैं इसराइल के अंदर, उस हवाले से भी खबरें आना शुरू हो चुकी हैं। वो क्या तफसीलात हैं, कोशिश करूँगा कि वो भी मैं आपके सामने रखूँ और चीज़ें शॉर्ट सी रखूँ ताकि ज़्यादा आपका टाइम जो है वो ज़ाया ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात जो है वो आपको मशरिक़ वुस्ता के हवाले से फ़राहम की जा सके। तो जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जो इसराइल ने ऑपरेशन किया है, ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया है, इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जो हैं वो अब सामने आना शुरू हो चुकी हैं। कुछ सैटेलाइट इमेजेस की सूरत में, कुछ न्यूज़ एजेंसी जैसे जैसे चीज़ें जो हैं वो अब सामने आना शुरू हो चुकी हैं, तो पता चल रहा है कि कितना जो है वो नुकसान हुआ है। इस हवाले से अल जज़ीरा जो है उन्होंने इसराइली हुकाम को लेकर एक खबर ब्रेक की है। इसमें कुछ यूँ दावा किया गया है कि इसराइली आर्मी से स्ट्राइक्स ऑन ईरान सरफेस टू सरफेस मिसाइल स्टोरेज फैसिलिटी, यानी कि अब इसराइली आर्मी के हवाले से ये दावा किया गया है कि जो उन्होंने ऑपरेशन किया था इसमें ईरान की जो अपना मिसाइल फैक्ट्री थी इसको तबाह करने की तफसीलात जो हैं वो भी सामने आ रही हैं कि उन्होंने बड़ी ही कामयाबी से इसको भी निशाना बनाया है। दूसरे साथ ही इस तमाम सूरत हाल के बाद जैसे ही ईरान पर हमला होता है तो इसके बाद सूरत हाल मजीद अब बिगड़ती हुई नज़र आ रही है। तो इस हवाले से बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं इनके हवाले से भी कुछ तफसीलात सामने आई हैं कि उन्होंने इसके बाद अब कौन सी इक़दाम जो हैं वो शुरू किए हैं। तो इस हवाले से अल जज़ीरा जो है वो ये भी रिपोर्ट करता है कि नेतन्याहू स्पीक्स विद ट्रम्प प्यूटन, जैसे कि ये सूरत हाल अब बन चुकी है। जैसे पाकिस्तान ने इस तमाम सूरत हाल पर तशवीशनाक और इसको की हमले की जो है वो मजम्मत की थी। दूसरी जानब चाइना जो है इसने भी कंडेम किया था। इस हवाले से अब तुर्की के हवाले से भी कुछ खबरें सामने आ रही हैं, वो मैं आपको थोड़ी देर में पहले बताता हूँ। इससे पहले ज़रा आप ये समझ लें कि नेतन्याहू के साथ जो अपने इत्तेहादी हैं उनके साथ राब्ते हुए हैं और इस हवाले से क्या तफसीलात जो है वो सामने आ रही हैं। तो इस हवाले से अल जज़ीरा जो है इन्होंने कुछ यूँ कहा है कि इसराइली लीडर बेंजामिन नेतन्याहू हैज़ स्पोकन विद द लीडर्स ऑफ द यूएस एंड रशिया हिज ऑफिस से, यानी कि अल जज़ीरा जो है वो बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर के ज़राए से ये खबरें जो है अब बताई जा रही हैं कि नेतन्याहू की डोनाल्ड ट्रंप, इसके अलावा अपने इत्तेहादी रूस के जो सदर हैं व्लादिमीर पुतिन, उनके साथ भी बात हुई है। डोनाल्ड ट्रंप जो है ऑलरेडी जिस तरह से उन्होंने ईरान को पहले ही बता दिया है कि अब भी आपके पास एक चांस है, अगर आप न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कोई डील जो है इस पर इत्तेफाक कर लेते हैं तो आने वाला जो खतरनाक हमला है इससे भी बचा जा सकता है। साथ ही इसके साथ ही मजीद कुछ नई तफसीलात हैं कि ईरान पर मजीद हमले जो हैं इनकी खबरें भी अब सामने आ रही हैं। इस हवाले से ये एक न्यूज़ है कि इसराइली स्ट्राइक हिट्स किरमानशाह फैसिलिटी स्टोरिंग बैलिस्टिक मिसाइल, यानी कि इस हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि इसराइल की जानब से एक तबाहकुन और खौफनाक हमला किया गया है, जिसमें एक वीडियो जो है वो भी मंजर आम पर आई है, जिसमें ये देखा जा सकता है कि बआसानी जो ईरान है इसकी बैलिस्टिक मिसाइल की एक फैक्ट्री थी जिसमें से आग जो है वो निकलती हुई नज़र आ रही है और इसको निशाना बनने की इतला जो हैं वो भी सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान में इस वक्त हालात जो हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हो चुके हैं, क्योंकि बरहा जो ईरानी शहरी हैं वो अपनी लीडरशिप से ये मुतालबा कर रहे हैं कि उनको अब इस तमाम सूरत हाल के बाद बदला चाहिए। तो इस हवाले से कुछ नई तफसीलात जो हैं वो कुछ यूँ हैं कि ईरानियंस कॉल फॉर रेवेंज आफ्टर इसराइली स्ट्राइक, यानी कि अल जज़ीरा इस हवाले से ये दावा कर रहा है कि ईरानी जो शहरी हैं वो अपनी लीडरशिप से ये मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें इस चीज़ का बदला चाहिए। इरानियंस आर डिमांडिंग अ स्विफ्ट रिस्पॉन्ड टू अ वेव ऑफ स्ट्राइक बाय इसराइल, यानी कि वो बिल्कुल सीधा और तगड़ा जो रिस्पॉन्स है वो डिमांड कर रहे हैं अपनी लीडरशिप से। सम हैव टेकन टू द स्ट्रीट टू प्रोटेस्ट व्हाइल अदर हैव शेल्टर इनसाइड। इस हवाले से ये खबर जो है वो सामने आ रही है कि कुछ जो ईरानी शहरी हैं इन्होंने सड़कों पर एहतजाज जो है वो अब करना शुरू कर दिया है कि उन्हें इस चीज़ का बदला चाहिए जो उनके ऊपर हमला किया गया है, जबकि कुछ जो है शहरी हैं उनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने आप को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर लिया है। इसके अलावा अगर मज़ीद इस पर बात करें तो ईरान में इस वक्त जो है वो प्रोटेस्ट शदीद किस्म का जारी है, जिसमें अमेरिका को लेकर या दूसरे दुश्मनों के खिलाफ जो है वो एहतजाज जो है वो किया जा रहा है और अपनी लीडरशिप से बारहा ये मुतालबा किया जा रहा है कि उन्हें इन तमाम चीज़ों का अब जो है वो बदला चाहिए। इसके साथ ही अगर हम बात करें टर्की की, तो टर्की ने इस तमाम तर सूरत हाल पर तैयब उर्दगान जो हैं उन्होंने एक बड़ा ही बयान जो है वो जारी किया है। इस हवाले से ये खबर है कि तैयब उर्दगान
calls Israeli strike on ایران کلیئر پرووکیشن، یعنی کہ ترکی جو ہے انہوں نے جو ایران پر حملہ کیا گیا ہے اس کو سیدھا سیدھا ایک پرووکیشن کا نام دیا ہے کہ یہ جان بوجھ کر جو ہے وہ ایک بڑھاوا دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید یہ تفصیلات ہیں کہ دا ٹرکش پریزیڈنٹ ہیز کنڈیمڈ اسٹرائک آن ایران۔ سب سے پہلے تو انہوں نے ایران کے اوپر جو اسٹرائک کی گئی ہے اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، اور اس میں کہا ہے کہ اٹس اے کلیئر پرووکیشن اینڈ وارننگ دیٹ اے گورنمنٹ آف پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو واز اٹیمپٹنگ ٹو ڈریگ دا ریجن انٹو ڈیزاسٹر، یعنی کہ انہوں نے بنجامن نیتن یاہو جو ہیں ان پر شدید تنقید بھی کی ہے کہ اس اقدامات کے بعد پورا خطہ جو ہے وہ شدید خطرات، جنگی خطرات سے لاحق ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم بات کریں تو ایران کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بھی اس حوالے سے ابھی اپنی عوام کے ساتھ ایک خطاب کیا ہے، اور انہوں نے کچھ یوں کہا کہ ایران پریزیڈنٹ پلیز پاورفل رسپانس ارج ایرانین ٹو ریمین یونائٹڈ، یعنی کہ سب سے پہلے تو انہوں نے ان تمام جو عوام جو ہے وہ پروٹیسٹ کے لیے نکلی ہوئی تھی ان سے سب سے پہلے یہ مطالبہ کیا ہے کہ پوری عوام جو ہے وہ متحد رہے، کسی قسم کے انتشار جو ہے وہ نہ پھیلائیں۔ اس حوالے سے انہوں نے مزید اپنی عوام کو یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ ایران اپنے وقت اور اپنی جگہ کا انتخاب کرتے ہوئے اس پر رسپانس دے گا۔ یہ تھی تمام تر صورتحال، لیکن اب دوسری طرف اگر ہم اسرائیل کے حوالے سے بات کریں تو اسرائیل کے حوالے سے اب یہ خبریں سامنے آنا شروع ہو چکی ہیں کہ سائرن ساؤنڈ اکراس ناردرن اسرائیل، IDF انٹرسیپٹس ایرانین ڈرون، یعنی کہ اس حوالے سے یہ تفصیلات آ رہی ہیں کہ ایک تو پورے اسرائیل میں سائرن جو ہیں وہ گونجے ہیں، تاکہ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ آل ریڈ سائرن آر ساؤنڈ اکراس دا اپر گیلیلی ریجن، جو گیلیلی ریجن ہے اس میں یہ سائرن جو ہیں وہ نوٹ کیے گئے ہیں آفٹر اسرائیلی فورسز ٹارگیٹ تہران نیوکلیئر فیسلٹیز، یعنی کہ اسرائیل کے نیوکلیئر تہران کی جو نیوکلیئر فیسلٹیز تھی اسرائیل کے ٹارگٹ کرنے کے بعد اسرائیل میں سائرن کی آواز جو ہے وہ سنی گئی ہے۔ IDF رپورٹس انٹرسیپٹڈ ڈرونز سینٹ فرام ایران، یعنی کہ اب یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو ان کی اپنا دفاعی فورسز ہے انہوں نے انٹرسیپٹ کیے ہیں ڈرون جو کہ ایران کی طرف سے بھیجے گئے تھے۔ دوسری طرف انڈین نیوز ایجنسی جو ہے وہ بھی اس حوالے میں کچھ تفصیلات جو ہے وہ یوں بتا رہے ہیں کہ ایئر ریڈ سائرن ساؤنڈ ان ناردرن اسرائیل، یعنی کہ وہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اسرائیل کا جو ناردرن ایریا ہے وہاں پر فضائی حملوں کے پیش نظر شدید جو ہے وہ سائرن کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ اسرائیلی آرمی ریڈیو ہیز رپورٹڈ دیٹ ایئر ریڈ سائرن آر کرنٹلی ایکٹیو ان دا گیلیلی ریجن، یعنی کہ گیلیلی ریجن میں بھی انہوں نے بھی اس چیز کی خبر دی ہے کہ وہاں پر بھی جو ہے وہ حملے کے پیش نظر ایئر ریڈ سائرن جو ہیں ان کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ تاہم اس حوالے سے یہ تفصیلات جو ہے وہ سامنے نہیں آئی کہ کوئی ڈرون جو ہے اس نے وہاں پر جا کر کسی چیز کو ہٹ کیا بھی ہے یا نہیں کیا، لیکن اس حوالے سے جو تمام تر تفصیلات تھیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اب تک کے لیے اتنی تفصیلات تھیں، تو مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے، فی امان اللہ۔